क्या आपको भी ऐसे ही रात को खांसी आती है और बहुत दिक्कत होती है, रात को सो नहीं पाते ठीक से क्योंकि इतनी खांसी आ रही है, तकलीफ भी होती है बहुत। आजकल जैसे हो गया है, पोल्यूशन इतना बढ़ चुका है और बहुत सारे कारण हैं। हम अपना स्वास्थ्य भी जो है ठीक से ख्याल नहीं रखते हैं हम लोग। तो इसकी वजह से क्या होता है कि ऐसे तकलीफ होती है, रात को खांसी की तकलीफ है होती है। वैसे हमारा शरीर जो है उसमें काफ़ी सारे कारण है जिसकी वजह से ऐसे खांसी होती है। पेट से भी जुड़ा हुआ रहता है, तो वो सब हम लोग बाद में बताएंगे। पर आज जैसे मैंने वीडियो का टाइटल है कि ऐसा एक उपाय आपको बताऊंगा कि अगर आपको रात में खांसी हो रही है तो आप इसको करें और इससे आपको तुरंत आपको आराम मिलेगा। थोड़ा सा आप और अच्छे से आप सो पाओगे। तो इसमें क्या करना है, जैसे आप इसको आप लेटे लेटे भी कर सकते हैं। तो जैसे भी आप लेटे हुए हैं ऐसे ही आप सपोज आप ऐसे लेटे हुए हैं, तो बस आपको कुछ नहीं करना है, सांस लेना है। सांस लेके जितनी आप सांस ले सकते हैं आराम से, और लेने के बाद आपको उसके बाद थोड़ी देर के लिए रोकना है, जितना आप रोक सकते हैं। फिर आस्ते से श्वास को छोड़ना है। सांस को लेना है, जितनी देर आप रुक सकें रोकने का प्रयास, और फिर सांस को छोड़ना है। तो इससे जो है आपको थोड़ा सा आराम होगा, आप आराम से सो पाओगे। और ये जो है आप रोज़ कीजिए। आप लेटे रात में तो आप लेटे लेटे रहेंगे, तो लेटे लेटे भी कर सकते हैं इसको। और नहीं तो आप दिन में जो है इसको आप बैठ के भी आप कर सकते हैं। ऐसे कोई वो नहीं है। और ये जब आप करेंगे तब जब हम लोग के फेफड़ों में जब हम लोग जब श्वास ले रहे हैं, फेफड़े फूल रहे हैं, तो अगर कुछ भी ऐसे बलगम होगी, कुछ भी होगा, तो वो निकल जाएगा। ठीक है, तो वो निकलेगा तो उसमें फिर आपको खांसी आएगी और फिर वो निकल जाएगा आपका बलगम। तो इस प्रकार से आस्ते आस्ते बलगम में निकल जाएगी। रोज़ इसको आप ऐसे 5 मिनट तक कर सकते हैं इसको। ठीक है। बहुत दिन के बाद आपसे मैं मिल रहा हूँ, काफ़ी दिन हो गए वीडियो नहीं डाला मैं। और अभी जो है ये है भाग एक, पहला भाग है ये। ऐसे करके और 2 भाग होंगे। तो आप मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा कि और 2 अभ्यास, जैसे कि जो खांसी है और अभी जैसे कि ब्रोंकाइटिस, सीओपीडी, ये सब चीज़ें जो है काफ़ी हो रही है। शहरों में ज़्यादा होती हैं क्योंकि शहरों में जो है हमारा जो है दिनचर्या वो उसी प्रकार की हो गई है। हम लोग फिजिकल एक्टिविटी मैंने परिश्रम उतना नहीं होता, शारीरिक श्रम काफ़ी कम हो गया है। और पोल्यूशन भी होता है तो उससे भी ना, तो उसके लिए जो है बहुत ज़रूरी है कि आप योग अभ्यास करें, योग करें। बहुत ज़्यादा आवश्यक है ये। और मैं आपको बताऊंगा क्या क्या करना चाहिए। ठीक है। तो अगले भाग का मैं जो है वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूंगा। तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्रणाम और नमस्कार।